तुमने कभी मोहब्बत की है श्री? जी सर, जब मैं कॉलेज में था तब मुझे बहुत जोरों का इश्क हुआ था एक लड़की के साथ। क्या अंजाम रहा तुम्हारे इश्क का? अंजाम बहुत बुरा हुआ सर। मेरी उस लड़की से शादी हो गई। जीने लगा हूँ पहले से ज्यादा तुम पे मरने लगा।